तो आइए आज आप लोग को ये थायराइड के लिए, ये गले की में थायराइड होती है, ये सब ये मोटे चमड़े यहाँ हो जाती है, चाहे वो सूखा हो चाहे वो फूला हो, ये दोनों में ये गले पूरा लटक जाती है यहाँ पर। तो इससे पूरा शरीर फूल जाता है और सूखा थायराइड से आपका पूरा शरीर को सुखा देती है। तो एक तो उज्जाई प्राणायाम कराते हैं, दूसरा ये एक्यूप्रेशर पॉइंट, यहाँ पर ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है, अपने अंगूठे के पास ये चारों अंगुलियों को इस तरह से दबाते हैं दोनों हाथों में, ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इससे थायराइड भी इससे आराम होती है। और क्या कहते हैं, हास्यासन सिंहासन, जो जीभ को निकाल के दहाड़ते हैं और पूरा खुल के जो हम लोग हंसाते हैं, ये दोनों में थायराइड के लिए बहुत ही लाभप्रद है। तो आइए, करने का तरीका है, गले से खराटे की आवाज इस तरह, जिसमें शुरू में आपको खांसी होगी, इसको अंदर की तरफ खींचना है, ना कि तो इससे फायदा नहीं होगी। आपको गले से पूरा कंठ से आवाज निकलनी चाहिए, इस तरह। तरीका देख लेंगे एक बार। भारत माता की असुरत्व से मनुष्यता, मनुष्यत्व से देवत्व, देवत्व से ऋषित्व की और आरोहण पाना है। उद्यानम ते पुरुष नावयानम, रुकना नहीं है, चरई बीती चरई बीती, ठहरना नहीं है, पराजित नहीं होना है। अहम इंद्रो न पराजिज्ञे कृतम में दक्षिण हस्ते द्वयों में सबका है, अग्निस्मि जन्मना जात वेदा कृतम में चक्षुमृतम मास। बाएं नासिका से धीरे धीरे श्वास को बाहर छोड़िए, यानी ये बाएं से ही शुरुआत होगी और अंत भी बाएं से ही अंत करेंगे। इसलिए हम लोग आते हैं 3 बार, न तभी 5 बार। एक यहाँ हुआ, 2, फिर 3, यहाँ 3 आया, फिर 4, फिर 5, यानी कि शुरुआत भी बाएं से हो रही है और अंत भी बाएं से। इसलिए 3 बार करेंगे, न तभी 5 बार करेंगे। तो करने का तरीका उसी प्रकार है, गले से खिंचाओ, छुट्टी को कंठों पे लगाएंगे, बहुत कुछ पा करके देखा, लगाकर जितना आपको क्षमता है सांस रोकने के लिए उतना देर रोकने के बाद अब एक नासिका से देखा, सांस को बाहर छोड़ दिए। अब बाहर छोड़े, अब करेंगे तो दाएं छोड़ेंगे, काम इस तरह करेंगे सभी लोग एक साथ योग का। पूरी निष्ठा से, एकाग्रता से करो ना। मैंने कहा था विक्षिप्त मूड, विक्षिप्त अवस्था में योग नहीं होता। एकाग्र और इस आगे निरुद्ध अवस्था में जाना, निर्वीज हो रहा है ना, समाधि पाठ ये यही से शुरू होता है। चित्त की 5 भूमियां, विक्षिप्त मूड, विक्षिप्त, एकाग्र, निरुद्ध, विचित्त, निर्वीज होना है। पहले सविकल्प, फिर निर्विकल्प, फिर सविचार निर्विचार समाधि से निर्वीज होकर के योग के सारे साधन सिद्ध होंगे, फिर सिद्धियां मिलेंगे, कैवल्य मिलेगा। पूरा इसको लंबा श्वास को अंदर इसको रोक के रखना है। जितना आप लंबा सांस रोकेंगे, ये आपको एक तो थायराइड के लिए है और दूसरा क्या है, आपको दमा, टीबी, खांसी, ये सभी में ये उज्जाई प्राणायाम बहुत ही फायदेमंद है। अमूल्य सौगात है, कर कोई ऊंचे करम, अमूल्य सौगात है, कर कोई ऊंचे करम, हर बुराइयों के तुम विरोधी बनो रे। होगी नहीं, होगी नहीं, होगी नहीं, होगी बनो रे। होगी नहीं, होगी नहीं, होगी बनो रे।
पूरा लंबा रखने का अभ्यास करना है। तो ये 3 बार हो गई। तो इससे बहुत ज़्यादा फायदा है। चलिए हाथों पर इसको लगातार, जिनको खांसी का प्रॉब्लम है, बहुत पुराना खांसी है, टीबी है, दमा है, अष्टपीलिया और थायराइड, ये सभी में ये बहुत बड़ा उज्जाई प्राणायाम फायदेमंद है। इसको आप स्वस्थ व्यक्ति 3 से 5 बार, जो रोगी व्यक्ति है उनको 7 बार, 8 बार, 10 बार, जितना बार 11 बार करने का अभ्यास करना है। ओंकार ब्रह्म सर्वं खलु इदम्।